दोस्तों नेहरू प्लेस में 2200 से लेके 3000 तक के आसपास में आपका लैपटॉप का स्क्रीन चेंज हो जाता है। एलईडी स्क्रीन जो होता है वो चेंज हो जाता है। हम लोगों का ये डेल का लैपटॉप था जो जिसका स्क्रीन ख़राब हो गया था। तो हम लोगों ने वो जब रिपेयर करवाया तो कुछ 2350 रुपये के आसपास का पड़ा था। तो सही है, अगर आप लोगों को कभी रिपेयर करवाना हो तो आप जा सकते हैं यहाँ पे। सारे इलेक्ट्रॉनिक गुड्स जो है रिपेयर हो जाते हैं और ढंग का काम भी होता है और अच्छे पैसे में भी हो जाता है।